तो गाइस आज हमारे इधर का मौसम देखिए कितना सुहाना है। देखिए आम गिर रहा है, बच्चे लोग तोड़ रहे हैं टक टक। देखिए आज ये तूफान आने वाला है और बच्चे लोग आम चुन रहे हैं। कितना मीठा है ये, देखिए आज का मौसम। ओए होए पूरा ये देखिए। हेलो सब आम चुन के इतना आम गिरा है दोस्तों, पका पका एकदम मीठा मीठा। ये आपका स्वागत है। गांव का मजा लिया जा रहा है आम खा के। अभी कैसा लग रहा है आम बहुत मीठा है, अपने और पेड़ पर का गिरा हुआ है, अपने पेड़ का है, तो इसके लिए बहुत अच्छा लग रहा है। ये एगो बारिश का मजा ले रहा है नहा के। आहा, हम लोग गर्मी से 45 डिग्री टेम्परेचर में गर्मी में थे। आज लग रहा है जाके सुकून आया है गांव में। ये